चलो दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आनंद साई किचन में। आज हम लेके आ गए आपके लिए सर्दियों के लिए सबसे बेस्ट जो गुड़ को आज हम बनाएंगे कुछ मेवा और कुछ मसालों के साथ। ठीक है, जैसे सर्दी खांसी जुकाम। और यहाँ पे जो ये मैंने ले रखी है ये सफ़ेद मिर्च, जिसे दक्षिणी मिर्च भी बोलते हैं, और एक जायफल। दक्षिणी मिर्च आपकी आई साइड के लिए बहुत अच्छा काम करती है। जिसकी आई साइड वीक हो रही हो तो उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। चलिए, तो हमने यहाँ पे ले रखा है, ये लगभग 750 ग्राम गुड़ लिया है, 250 ग्राम मूंगफली, 150 ग्राम का बादाम, और 150 ग्राम हमने यहाँ पे ले रखी है तेल। साथ में 100 ग्राम हमने ले रखी है गोंद, ये दखनी मिर्च, और ये एक जायफल, और ये है आपकी सौंठ। इन सभी का यूज करके हम आज बनाएंगे, क्योंकि सर्दियों में किसी भी टाइप की खांसी जुकाम, सर दर्द, इस टाइप की कोई प्रॉब्लम हो तो आप इस गुड़ का शाम को 1 गिलास दूध के साथ यूज करें, बहुत फ़ायदेमंद होगा। चलिए, तो अब हम सबसे पहले इन मसालों को पीस लेते हैं, जैसे कि आपका मिर्च, और ये चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये मिर्च है इसको पीसेंगे मिक्सी से, बढ़िया सा बारीक सा पेस्ट बनाएंगे। ये मिर्च हमने पीस के तैयार कर ली है। अब इसी तरीके से हम इसी तरह सौंठ को भी बारीक पीस के तैयार करेंगे और इसे छान लेंगे। अब ये सौंठ हमने पीस के तैयार कर ली है। अब इस सौंठ को इसके अंदर जो ये रेसेस हैं इनको छान के अलग कर लेते हैं। तो हमने सौंठ भी पीस के तैयार कर ली, छान भी ली है, इसके जितने रेसे थे निकाल दिए। सौंठ भी हमारी पिस गई है, और ये हमारी दखनी मिर्च जो सफ़ेद मिर्च बोलते हैं ये भी पिस के तैयार हो गई। अब जो बचे हुए हमारे जो भी मसाले हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, उनको थोड़ा फ्राई करेंगे, तलेंगे। आफ्टर देन उसका भी एक दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार। यहाँ पे एक नॉन स्टिक तवा ले लिया है। अब इसको गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद इसमें 1 बाई 1 करके, जैसे मूंगफली है इसके दाने को भूनेंगे। इसको तब तक भूनेंगे जब तक जब ये हल्के हल्के भुन से जाएंगे, जिससे इनका जो बक्कल है वो छिलका बाहर निकल जाएगा, तब तक इनको ऐसे फ्राई करेंगे। तो ये लगभग हमारे मूंगफली के दाने भुन के तैयार हो गए हैं, क्योंकि दाना ये ऐसे चटकने लगा, इसको ऐसे रगड़ने से क्या है, ये इसका बक्कल छूटने लगा। ये देखिए, तो ये हमारा दाना लगभग भुन के तैयार हो गया। अब इसको निकाल के रख लेंगे, और उसके बाद ये मूंगफली के दाने हमारे भुन चुके हैं। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और उनको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम और जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको फ्राई करते हैं, जैसे कि इनको भी ऐसे ही हल्का सा फ्राई करेंगे, भूनेंगे, जिससे ये भी हमारे बढ़िया से पिस जाएं। अब ये बादाम भी हमारे लगभग हल्के के भुन चुके हैं। अब इनको भी निकाल लेते हैं, गैस को कर देते हैं बंद, इनको भी निकालते हैं। अब हम इसके ऊपर भूनेंगे तिल। इस तिल को भी हम हल्का सा ब्राउन होने के तक इसको भूनेंगे, जिससे इनको भी पीसेंगे तो ये भी आसानी से मिक्सी में पिस जाए। हल्का दरदरा पेस्ट इसका भी बनाएंगे। तो हमने ये तिल ले ली है। अब इसको भी हम धीरे धीरे हल्की आंच से भूनेंगे। तो तिल भी हमारे हल्के हल्के भुन चुके हैं। बस इतना इसको हल्का सा ब्राउन ही करेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। और इसके बाद हम गैस को कर देते हैं बंद, और इसको भी हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। हमारे तिल भी भुन के तैयार हो गए, बढ़िया से खुशबू आने लगी है। अब हम इनको भी रख देते हैं, गैस बंद कर दी मैंने। चलिए, इसको ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इनको हल्का दरदरा इसको ऐसे मसल के इसके छिलके निकाल देंगे, और फिर इसको मिक्सी में थोड़ा दरदरा पीस के तैयार करेंगे। बिल्कुल बारीक नहीं करेंगे, जिससे जब गुड़ खाएंगे तो उसका अलग ही टेस्ट आया करेगा बीच बीच में। जैसे जब पीस आएगा तो एक अलग ही टेस्ट आएगा। तो इसको हमने बढ़िया सा रगड़ के साफ़ कर लिया है। अब इसके लगभग ज़्यादातर छिक्कल निकल चुके हैं। अब इसको छान के इनको छिक्कल को अलग निकाल लेते हैं। ये हमने मूंगफली के दानों में से छिलके निकाल दिए। अब इस मूंगफली को पीस के तैयार करेंगे। ये हमने मूंगफली पीस के तैयार कर ली है। इसी तरीके से अब हम पीसेंगे बादाम को। अब इन बादाम को भी हम इस मिक्सी में डाल के पीस लेंगे।
तो बादाम भी पिसके हैं, इनको भी इसी में निकाल लेते हैं। अब हम तिल लेंगे, जो तिल था मैंने उसको भी हल्का सा पीस लेंगे, हल्का हल्का, ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे, नहीं इसमें से तेल निकलना शुरू हो जाएगा। तो उसको भी हल्का हल्का दरदरा पीस के तैयार करेंगे। तो ये तिल भी हमारा पिस गया, इसको भी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे, निकाल के रख देंगे बाहर। तो ये ड्राई फ्रूट्स तो हमारे सारे पिस के तैयार हो गए हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, गुड़ का आगे का प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं। और ये हमारे ड्राई फ्रूट तैयार हो गए, इनको अब साइड से रखते हैं। और घी गर्म हो जाएगा, इसके अंदर इसमें डालेंगे सबसे पहले गोंद, और गोंद को भूनेंगे पहले। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, तेल हमारा घी भी गर्म हो गया। अब इसके अंदर हम डालेंगे गोंद और इसको भूनेंगे। अब जैसे इसको भूनेंगे तो गोंद बहुत बढ़िया फूल जाएगा, क्योंकि बढ़िया सब तैयार होगा, एकदम वाइट हो जाएगा फूल के सारा गोंद। और बढ़िया सा भुनेगा तो इसको पीस भी सकते हैं, अच्छा सा पेस्ट दरदरापन के साथ इसको पीस लेंगे। अगर ये सही से भुनेगा नहीं तो उसको हम पीस नहीं पाएंगे मिक्सी में। देख रहे हैं इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया, हल्का हल्का वाइट होना शुरू हो गया। अब ये सारा गोंद वाइट में कन्वर्ट हो, वाइट में हो जाएगा, वाइट वाइट दिखने लगेगा। उसके बाद हम इसको निकाल देंगे। और इसको भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मैक्सिमम 1 से 1.5 मिनट, और आपका गोंद भून के तैयार हो जाएगा। तो बढ़िया सी खुशबू आ रही गोंद की। ये लगभग हमारा गोंद भुनने वाला है, ये भुन जाएगा। इसको निकाल के हम फिर मिक्सी में हल्का सा पीस लेंगे इसके। जब भी आप खाएंगे इस मिठाई को तो अंदर से गोंद एक अपना अलग ही टेस्ट देगा। तो ये लगभग हमारा गोंद लगभग भुन के तैयार हो गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो हमने गोंद भून के तैयार कर लिया है और उसको ठंडा होने के रख दिया। अब हम इसमें लेते हैं तब तक 1 चम्मच घी। और अब इसमें घी थोड़ा इसलिए लेके चल रहे हैं जिससे कि अब ये जो हम गुड़ इसके अंदर फ्राई करेंगे तो ये गुड़ इसके अंदर लगेगा नहीं, क्योंकि गुड़ को मेल्ट करना है। तो कढ़ाई में चारों तरफ ऐसे घी को लगा देंगे तो आपका जो गुड़ है इस कढ़ाई में नहीं चिपकेगा, इसलिए हम इसमें ले रहे हैं थोड़ा सा घी। अब इसके बाद इसमें हम डालेंगे गुड़, हमने साढ़े को इसके अंदर डालेंगे। और इसको बारीक बारीक हमने इसलिए काट लिया जिससे ये ईजिली और जल्दी मिक्स मेल्ट हो जाए। अब हम इसको मिक्स कर रहे हैं, इसमें पानी नहीं डालना मुझे बिल्कुल भी। इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे, छोड़ देंगे तो कढ़ाई में लग जाएगा, तो इसलिए इसको चलाते रहेंगे। ये बढ़िया सा मिक्स हो जाएगा। जैसे ही पूरा मिक्स हो जाए फिर उसके बाद हम इसमें जितने भी हमने मसाले या ड्राई फ्रूट तैयार किए वो सब इसके अंदर हम डाल देंगे। देखते जा रही है आप, ये अच्छा सा मिक्स होता चल। इसके अंदर आपको पानी बिल्कुल नहीं डालना है, जितना हो सके इसको सिम आंच में चलाएं जिससे कि लगेगा नहीं और आसान अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगा। ज़्यादा तेज़ आंच में चलाएंगे तो मेल्ट तो हो जाएगा जल्दी, लेकिन इसके अंदर का पानी जितना वो सब खत्म हो जाएगा तो ये फिर लगना ही शुरू हो जाएगी। तो इसलिए इसको सिम आंच पे चलाएं और धीरे धीरे जब तक पूरा मेल्ट ना हो जाए और ऐसे ही चलाते रहें। इसमें पानी आपको बिल्कुल नहीं डालना है। गुड़ हमारा कम्प्लीटली मेल्ट होकर तैयार हो गया है। अब इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे जैसे कि ये तीखी मिर्च, दखनी मिर्च जो आपकी सफ़ेद मिर्च भी बोलते हैं, इसको इसके अंदर मिलाएंगे। और ये सौंठ, इसको भी इसके अंदर मिक्स करें। गैस को बिल्कुल सिम रखें और इसको अच्छी से इसके अंदर मिक्स कर लें। एक बढ़िया सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। और इसके अंदर थोड़ा सा जायफल को घिस के डालेंगे, इसका अलग ही टेस्ट। लगभग आधा जायफल हम इसके अंदर डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। उसके बाद जायफल, सौंठ और काली मिर्च पड़ चुकी, इतनी बढ़िया सी खुशबू आ रही है। तो ये लगभग हमारा मसाले का काम कंप्लीट हो गया। अब इसके अंदर जो एक और डालेंगे वो हम डालेंगे, इसके अंदर अब थोड़ी सी सौंफ डालेंगे, लगभग 2 चम्मच। इसका अलग ही टेस्ट निकल के आएगा।
जब भी आप खाएंगे तो जिस बाइट में सौंफ आएगी तो अपना अलग ही टेस्ट देगा। तो ये लगभग हमारे सारे मसाले जितने पड़े थे वो पड़ चुके हैं। अब इसके अंदर जाएगा जितना भी हमने ड्राई फ्रूट तैयार किया था, दरदरा सा पेस्ट बना के उसको डालेंगे इसके अंदर। इसके अंदर अब जाएंगे हमारे सारे ये ड्राई फ्रूट जो हमने हल्का सा बारीक दरदरा पीस रखा था, इसको भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी एक चीज़ और थी, वो है गोंद, इसको भी इसके अंदर डाल देंगे, इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे। गैस को यहाँ पर हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे कर देंगे, ज़्यादा तेज नहीं रखेंगे। अब ये इतना सब कुछ पड़ेगा तो गुड़ लगभग हमारा इसके अंदर लगभग मिक्स होने वाला होगा पूरा, तो इसको ज़्यादा गैस को लगभग बंद ही कर दें। गोंद को हमने नहीं पीसा है क्योंकि गोंद का पीस जितना बड़ा रहेगा उतना ही अच्छा है, तो खाने में वो उसका अलग ही टेस्ट आएगा। गैस को हम बंद कर देते हैं और उसको इसके अंदर अच्छे से मिक्स करते हैं। तो ये हमारा सारा ड्राई फ्रूट सब कुछ इसके अंदर बढ़िया से मिक्स हो गया है। इसको थोड़ी देर चलाएंगे, बढ़िया से मिक्स हो जाए, उसके बाद इसको एक प्लेन थाली में निकाल के रख देंगे। तो ये लगभग हमारा सारा ड्राई फ्रूट अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस को हमने बंद कर रखा हुआ है और अब ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट गुड़ तैयार हो गया है ड्राई फ्रूट के साथ। अब हम इसको एक प्लेन थाली में निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे ले रखी एक थाली जिसमें अच्छे से घी लगा रखा है पूरी थाली में, और अब इसी में इसको निकालते हैं। इसको हमने प्लेन थाली में निकाल लिया। अब इसको हम 10 से 15-20 मिनट तक इसको छोड़ देंगे, जैसे ही ठंडी हो जाएगी फिर इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारा मिठाई बढ़िया से जम मसाले वाली मिठाई बढ़िया से जम के तैयार हो गई। अब इसे हम कट करते हैं। तो हमने ये कट करके सारे निशान लगा लिए हैं। अब इसी में धीरे धीरे करके 1 बाय 1 पीस निकाल के देखते हैं इसके। कट कर लिया है, अब इसके पीस निकालते हैं। पसंद आए तो आप लोग ज़रूर अपने घर पे ट्राई करें। इनको कट करके वही प्लेट में निकाल के अलग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा मसाले वाला गुड़ तैयार हो गया और इसके मैंने पीस काट के तैयार कर लिए। ये आप देख सकते हैं इसके अंदर ये ड्राई फ्रूट्स दिख रहे हैं हल्के हल्के, और ये जब भी आप खाएंगे तो इसका अलग ही टेस्ट आएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।